नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नवाज और आज बात करेंगे हम WR-800 की अनबॉक्सिंग करेंगे, जो कि ये राइट कंपनी का है और ये वोकल ऑडियो को रिकॉर्ड करने के लिए अच्छा माइक कहा जाता है। मैंने बहुत रिसर्च किया है, मैं भी छोटा मोटा यूट्यूबर हूँ, तो मैंने बहुत रिसर्च करने के बाद मैंने कई माइक्स मंगाए जो नॉर्मली 250-300 में आपको मिल जाते हैं। 500 तक का मैंने माइक मंगाया, बट मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ सब माइक से। तो फाइनली बहुत रिव्यू करने के बाद मैं ये माइक मंगाया मैंने अभी। तो अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं ना, ये डायरेक्टली सेलफोन से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये आवाज़ के लिए मैंने कोई माइक यूज नहीं किया है। तो अब हम इसको ओपन करते हैं और इस पे भी हम वीडियो बनाएंगे कि इसकी साउंड और जो नॉर्मल आप मोबाइल से यूज करते हैं उन दोनों साउंड में क्या डिफरेंस है। सबसे पहले इसे हम खोलते हैं जल्दी से। दोस्तों ये है आपको, इसमें जो आपको जो सबसे पहला ये दिख रहा है आपको, ये आपका हो गया माइक। ये हो गया दोस्तों आपका माइक, राइट पे आप दिख रहा होगा। ये आपका एक माइक कैसे है। दूसरा आपको मिलेगा ये एक, जिसमें आप इस माइक को ऐसे रख करके थोड़ा सा आपको क्या करना, आपको इसको प्रेस करना पड़ेगा। इसको जैसे आप प्रेस करोगे ये माइक आराम से आपको अंदर चला जाएगा। ये हो गया और यहाँ पे आपको लगेगा केबल। तो नेक्स्ट अब आते हैं दोस्तों और क्या है इसमें। एक दोस्तों आपको मिलता है इसे आपको मिलता है ये, इसमें आप देख रहे हो एक माइक के लिए, एक हेडफोन के लिए। यूएसबी वो है, ये आपको पोर्ट है जिसमें आपको कंडेंसर जो माइक है, अडेप्टर आप कह सकते हो उसको, अडेप्टर है ये। और इस अडेप्टर के थ्रू आप डायरेक्टली आप इसको अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं इसको फिलहाल अभी इसको यहीं पे रखता हूँ। दूसरा इसके साथ जो आ रहा है दोस्तों वो है आपको ये केबल। तो ये केबल आपको लगाने के लिए आपको ये केबल जो है इसमें लगेगा। ये केबल आपको, ये आपने देख रहा है, इसको आपको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपको दोस्तों इसको बस ऐसे इंसर्ट कर देना है। ये आपका हो गया, ये आपका कनेक्ट हो चुका है। और इसको आपका जो दूसरा इसका वो है, ये 3.5 जैक है। ये जैक आपका लगेगा उस यूएसबी पोर्ट मैंने आपको दिखाया था इसमें। ये आपको लगाना कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें दोस्तों आपको दो ऑप्शन है, एक माइक का है, एक हेडफोन का है। तो आपको जो येलो कलर का है ना वो माइक का है, तो येलो कलर वाले उसमें आपको लगाना है और ये आपको लगा देना है अपने यूएसबी, अपने लैपटॉप के यूएसबी पोर्ट में। दैट्स इट। और उसके बाद आप आराम से इसको कर सकते हैं रिकॉर्ड। ये रहा इसमें एक स्टैंड का वो माइक है, इसके लिए आपको एक अलग से स्टैंड मंगाना होगा। जनरली ये स्टैंड आपको 250 का आ जाता है। और ये जो मुझे पड़ा है, ये मुझे अगर आप अमेजन से मंगाते हो तो ये आपको पड़ेगा 1399 का। ये वाला माइक आपको 1399 का पड़ेगा। और अगर आप फ्लिपकार्ट से मंगाते हो तो 1499। फ्लिपकार्ट पे 100 रुपया ज़्यादा है और अमेजन पे 100 रुपीज़ कम है। तो यही थी बस एक छोटी सी अनबॉक्सिंग, और इसका रिव्यू भी हम आपको बताएंगे कि इससे आप जो है इस माइक से रिकॉर्ड करने पे क्या होता है। वैसे मैं आपको बता दूं, मैंने इसे किया था रिकॉर्ड। मेरे पास एक और भी WR-800 ही मेरे पास एक और माइक था जो कि मैंने एक फ्रेंड को दे दिया। ये मैंने दूसरा ऑर्डर किया है। इस माइक को जब भी आप अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर रहे हो तो इसमें एक सन की आवाज़ आपको आती है। उसको चेंज करने के लिए आपको बस एक अपने जो साउंड ड्राइवर में आपको उसको अपडेट करना होगा। उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि आप जो सन की आवाज़ आ रही है आपके उसमें कंटिन्यूस एक नॉइज़ है वो इससे कैंसिल हो। वैसे साउंड इसकी जब आप रिकॉर्ड करोगे इससे, इस माइक से, तो आपकी आवाज़ बहुत मीठी आएगी। आप इसे करने पे आपको, मैंने किया है, मुझे पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ। आप भी करोगे तो आपको भी समझ में आ जाएगा। तो नेक्स्ट ठीक है, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और इसके हम नेक्स्ट इसके जो रिव्यू है, जो अपडेट्स है, वो उसके बाद में आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में। लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब जरूर जरूर करें जो भी नए यूजर्स हैं। शुक्रिया, मिलेंगे अगले वीडियोज में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।